तो गाइज आज हम इस मैकेनिकल कीबोर्ड को क्लीन करने वाले हैं। इसके लिए हमें कीबोर्ड में से एक एक करके कीज निकालनी पड़ेगी। तो शुरू करते हैं। कुछ कीज हाथ से नहीं निकल रही थी तो मैं की कैप पुलर से निकालता हूं जो कीबोर्ड के साथ मिला था। अगर आप चाहते हो कि मैं इस कीबोर्ड की कीज को इस कीबोर्ड में लगाऊं तो इस वीडियो पे 10 लाइक्स कर देना। तो गाइज मैंने सारी कीज निकाल दी हैं। अब कीबोर्ड को मैं कपड़े से अच्छे से साफ करता हूं। अब हमारा कीबोर्ड साफ दिख रहा है। अब मैं ये सारी कीज को पानी से भरे बर्तन में डाल देता हूं। और भाई हमारा कीबोर्ड बिना कीज के क्या मस्त दिख रहा है। अब मैं सारी कीज को कपड़े से साफ करता हूं। मैंने यहाँ पे सारी कीज को साफ कर दिया है। अब इसे कीबोर्ड में लगाते हैं। तो गाइज अब हमारा कीबोर्ड साफ सुथरा हो चुका है।